तो दोस्तों अगर आप लोग के फेसबुक के स्टोरी में दोस्तों यहाँ पे साउंड नहीं आ रहा है तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इस प्रॉब्लम का सलूशन बताने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे फेसबुक में एक अपडेट आया है और उस अपडेट करने के बाद दोस्तों होता क्या है कि दोस्तों आपके फेसबुक के स्टोरी से यहाँ पे आपका साउंड आना बंद हो चुका है। और यहाँ पे आपके मोबाइल में, यहाँ पे बहुत सारे मोबाइल में दोस्तों ऑटोमेटिक यहाँ पे फेसबुक के स्टोरी से साउंड आना बंद हो चुका है। तो दोस्तों अगर आप लोग चाहते हैं कि इस प्रॉब्लम का सलूशन करना तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको इस प्रॉब्लम से कैसे सलूशन करना है। तो इसके लिए करना क्या दोस्तों, सबसे मैं तरीका बताऊंगा, उस तरीका को फॉलो कीजिएगा दोस्तों, तो आप भी यहाँ पे अपने फेसबुक या स्टोरी में यहाँ पे साउंड ला सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, मैं आप जो तरीका बताऊंगा तरीका को फॉलो कीजिए। तो दोस्तों इसके लिए करना क्या है, तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग वाले एप्लीकेशन को ओपन करना है दोस्तों। जैसे दोस्तों ओपन कीजिएगा उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे स्क्रॉल करना है तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा दोस्तों, यहाँ पे एडिशनल सेटिंग का। यहाँ पे ध्यान से देख ले दोस्तों, आपको एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप मैनेजमेंट। आपके मोबाइल में दोनों में से कुछ भी होगा तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है ऐप मैनेजमेंट वाले ऑप्शन के। जैसे क्लिक किया जाए तो उसके बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप लिस्ट का। तो आपको ये लिस्ट वाला ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक कर दिया वो दोस्तों उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग लगेगा। लोडिंग लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे ऊपर में देखिए दोस्तों सर्च बार का जो ऑप्शन है दोस्तों, आपको इस वाले ऑप्शन पर आपको टच करना है। जैसे दोस्तों यहाँ पे क्लिक कीजिए उसके बाद यहाँ पे सर्च करना है दोस्तों आपका फेसबुक। जैसे दोस्तों यहाँ पे फेसबुक सर्च किया जाए तो आपके ऊपर में यहाँ पे आ जाएगा। तो उसके बाद दोस्तों करना क्या दोस्तों, सबसे पहले आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक किया था दोस्तों आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों करना क्या दोस्तों, मैं आपको जो वीडियो में बता रहा हूँ आपको ट्रिक का अप्लाई कीजिए। आप भी अपने फेसबुक में, यहाँ पे मेरे मोबाइल में भी पहले यहाँ पे फेसबुक की स्टोरी में साउंड नहीं आ रहा था, बट मैंने इस ट्रिक को अप्लाई किया तो मेरे में अभी नॉर्मली यहाँ पे आ रहा है। तो दोस्तों इसके लिए करना सबसे पहले आप यहाँ पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे स्टोरेज यूजेज का जो ऑप्शन है दोस्तों, आपको इस वाले ए वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए दोस्तों कैंची का जो ऑप्शन दोस्तों क्लियर कैंची, तो आपको ये वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। जैसे क्लिक किया तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए दोस्तों यहाँ पे क्लियर कैंची ऑटोमेटिक हो चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए दोस्तों फेसबुक का जो डाटा है दोस्तों, आपको अपने मोबाइल के यहाँ पे क्लियर डाटा पे क्लिक करना है दोस्तों। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक किया उसके बाद यहाँ पे इसको डिलीट कर देना है। जैसे दोस्तों यहाँ पे जैसे क्लियर डाटा हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आपको बैक करना है। यहाँ पे देखिए दोस्तों यहाँ पे अभी 995 करके आपको यहाँ पे 2-3 बार करके आपको किसको क्लियर कर देना है। जैसे दोस्तों आपको इसको क्लियर कर दीजिए उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको करना क्या दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल का प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। यहाँ पे ध्यान से दे दीजिए, प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे दोस्तों उसको ओपन कीजिए उसके बाद यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पे फिर से आपको फेसबुक सर्च करना है दोस्तों। जैसे दोस्तों फेसबुक सर्च किया तो उसके बाद दोस्तों आपका कुछ इस तरह शब्द देखने को मिलेगा। तो आप उस पर टच करके दोस्तों यहाँ पे देखिए दोस्तों आपका मोबाइल यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन आ चुका है। क्योंकि दोस्तों मैं यहाँ पे तुरंत अभी यहाँ पे अपडेट किया मोबाइल को। आपको भी यहाँ पे अपने यहाँ पे आपको मेरे में यहाँ पे देखिए दोस्तों एक ऑप्शन देखने को मिलता है अनइंस्टॉल एंड ओपन का। तो आपके मोबाइल में यहाँ पे एक अपडेट का ऑप्शन आएगा, तो आपको यहाँ पे अपडेट करना है। जैसे दोस्तों अपडेट किया तो दोस्तों आपको यहीं से आपको यहाँ पे इसको ओपन करना है दोस्तों। जैसे दोस्तों इसको ओपन किया उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको इस तरह से ऑप्शन देखने को मिला। उसके बाद दोस्तों आपको अपने मोबाइल नंबर और आपका पासवर्ड जो भी हो आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आपको अपने आईडी और पासवर्ड डालने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ऐसा लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ इस तरह से ऑप्शन देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए दोस्तों यहाँ पे कोई सा भी वीडियो चला के दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखो यहाँ पे मेरे मोबाइल में यहाँ पे साउंड आना यहाँ पे चालू हो चुका है। मैं आपको यहाँ पे साउंड भी सुना के दिखा देता हूँ दोस्तों। यहाँ पे जैसे मैं अपना साउंड को यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ तो यहाँ पे देखिए दोस्तों यहाँ पे साउंड आना चालू हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से दोस्तों आप भी अपने यहाँ पे फेसबुक स्टोरी में साउंड को ला सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये वीडियो का अच्छा लगे कमेंट में जरूर बताना। तो अगर दोस्तों आप लोगों को मोबाइल में नहीं हो रहा है तो आप लोग कमेंट कीजिए। कमेंट में आप लोगों का जो भी प्रॉब्लम है दोस्तों आप लोग कमेंट कीजिए, मैं आपको कमेंट में उस प्रॉब्लम का सलूशन बता दूंगा। तो चलो दोस्तों वीडियो को लास्ट करते हैं, तब तक के लिए टाटा।